क्या तुम्हारे कानों में भी कभी कभी ऐसी आवाज आती है? पर यह आवाज है किस चीज की और कहां से आती है? तो देखो, इसे टिनाइटस बोलते हैं। नहीं, टिटेनस नहीं, टिनाइटस। तो जब भी कोई आवाज हमारे कानों में आती है तो कान उस आवाज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है ताकि वो सिग्नल ब्रेन के पास पहुंच सके। अब आवाज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने की प्रोसेस में कान का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट कोकिलिया काम आता है। इस कोयले के अंदर छोटे छोटे सेल्स होते हैं जो आवाज के हिसाब से वाइब्रेट होते हैं और उसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं। पर कई बार जब हम ज्यादा देर तक तेज आवाजें सुनते हैं तो ये छोटे छोटे सेल्स डैमेज हो जाते हैं, जिससे ब्रेन को ये पता ही नहीं चल पाता कि हम कुछ सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं। वो अंतर नहीं कर पाता और इसीलिए टू वाली आवाज आती है।